बच्चों ये देखो कितना बड़ा जंगल है, कितना प्यारा लग रहा है। और इसमें देखो कितने प्यारे प्यारे जानवर हैं। और ये देखो एक मोर इस पेड़ पे चढ़ा बैठा हुआ है। चलो इसे देखते हैं चल के। देखो ये कितने प्यारे प्यारे जानवर हैं बच्चों, देखो। और ये मोर देखो यहाँ पे बैठा है। इसे चलो नीचे लेके आते हैं, इसे नीचे लेके आते हैं। देखो ये कितना प्यारा जानवर है, कितना प्यारा पक्षी है। ये देखो इसमें फंस चुका है, चलो इसे निकालते हैं। देखो चलो इसे यहीं पे रखते हैं। अब देखते हैं, ये देखो कितना प्यारा हाथी रखा है, देखो कितना प्यारा है ये। और ये ऊँट है, और ये देखो बकरी है, उसके पास में एक हाथी है, कितना प्यारा लग रहा है। वो देखो कुछ खा रहा है। उसके पास में ये देखो एक शेर है, ये भी कितना प्यारा है बच्चों। देखो कितने बहुत से खिलौने हैं। और ये देखो एक जेब्रा है। उसके बाद ये डिब्बा रखा है, इसमें देखते हैं इसमें क्या है। चलो इसे खोलते हैं, इधर लेके आते हैं इसे। चलो इसे खोलते हैं। इसमें देखो ये 3 पत्ती रखी हुए हैं। चलो इन्हें निकालते हैं बाहर। चलो इन्हें बाहर लेके आते हैं। अब ये स्पाइडरमैन भी एक रखा हुआ है, इसे भी निकालते हैं। ये देखो डमरू बजाता है, देखो ये बजा रहा है बच्चों। उसके बाद में एक इसमें और पप्पी रखा हुआ है। तो चलो अपने 3 पप्पी आ चुके हैं। अब इन्हें ट्रैक्टर में रखते हैं। ट्रैक्टर में रख के इन्हें जंगल में लेके चलेंगे। चलो इन्हें ट्रैक्टर में रखते हैं। अब इसे जंगल में लेके चलते हैं। देखो ये जंगल में आ गए। अब इन्हें भी यहीं छोड़ देते हैं और पप्पी लेके आते हैं। चलो अब और लेके आते हैं, और स्पाइडरमैन को भी लेके चलेंगे। ये स्पाइडरमैन है अपना, चलो इसे भी रख लेते हैं। इसे जंगल में लेके चलते हैं। देखो अब ये देखो 3 पप्पी अपने जंगल में आ गए। और ये क्या, ये देखो इस चुकरे को सांप ने जकड़ रखा है। अगर इसे देखो कैसे बचाएंगे, चलो इसे अगले वीडियो में बताएंगे। अगर देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को